खांसी के लिए बेहतरीन है 1 इंच का टुकड़ा अदरक का, 3 क्लोव लहसुन के, दालचीनी की 2 इंच वाली 3 स्टिक और पुदीने के 5-7 पत्ते। उसको अच्छी तरह 2 कप पानी लो, जब वो 1 कप रह जाए उसको स्ट्रेन करो और 1 कप में शहद मिला के वो पियो। की सफ़ेद मूसली, स्याह मूसली, असगंध नागोरी। हाँ जी, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत।